नमस्कार, जय श्री राम। मैं प्रियंका, मेरा इंडियन चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ। कई बार जो लोग कफ की खांसी से पीड़ित होते हैं, उन्हें सामान्य सांस लेने में कठिनाई का सामना करना पड़ता है, क्योंकि उनकी वायु नली में कफ जमा हो जाता है। अगर इस समस्या का ठीक से इलाज नहीं किया गया तो कभी कभी यह कफ वाली खांसी गंभीर बीमारी का रूप ले लेती है। इस वीडियो में हम ऐसी मुद्रा चिकित्सा के बारे में जानेंगे जिसमें एक के बाद एक क्रम में 2 मुद्राएं की जाती है। इस उपचार को करने से वायु नली यानी विंड पाइप से बलगम या कफ की खांसी दूर हो जाती है और मरीज बिना किसी कठिनाई के फिर से सांस ले सकता है। इस उपचार से ब्रोंकाइटिस ठीक हो जाता है। आइए अब इस उपचार के बारे में जानते हैं। सबसे पहले 15 मिनट के लिए लिंग मुद्रा करें। फिर उसके तुरंत बाद 15 मिनट तक सूर्य मुद्रा करें। याद रखें कि इस मुद्रा को आपको बताए गए क्रम के अनुसार रोजाना करना है। यह उपचार तब तक करें जब तक आपकी बीमारी ठीक नहीं हो जाती। इन दोनों मुद्राओं के वीडियो मेरे चैनल पर मैंने अपलोड किए हैं, उन्हें आप ज़रूर देखिए। इन मुद्राओं की वीडियो लिंक्स मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दी है। तो जो लोग कफ वाली खांसी से पीड़ित हैं, उन्हें रोजाना यह उपचार करना चाहिए। उनकी कफ की खांसी की समस्या दूर हो जाएगी। तो इस वीडियो में बताए गए इलाज का आप ज़रूर लाभ उठाइए। अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, ये मुझे आपके कमेंट्स के द्वारा ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन ज़रूर दबाइए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन दबाइए। जल्दी ही मिलते हैं एक नई मुद्रा के साथ। जय हिंद, जय श्री राम।